अगर आपने बालों में दही लगाती है ना तो आपके 2 शाखे बालों का प्रॉब्लम खत्म हो जाता है अच्छा। मुसलसल। यानी कि 1 हफ्ते के बाद आपने दही का अच्छी तरह बालों में लेप किया, एलोवेरा कर लें साथ, दूसरे हफ्ते आपने फिर किया, हल्की हल्की नीचे से उसके पकड़ के मारी, बिल्कुल माइनर सी ट्रिमिंग भी कर ली, तो दही लगाने से जो नरिशमेंट मिलती है आपके बालों को 2 शाखे खत्म हो जाते हैं इंशाल्लाह। अच्छा। जी। तो दही जो है वो ठंडा इस्तेमाल करना ठंडा चाहिए? इस्तेमाल नॉर्मल, उसको फ्रिज से बाहर निकालें, कभी भी अपने स्कैल्प के ऊपर बहुत ठंडी चीज इस्तेमाल नहीं कोई करनी। भी इस्तेमाल? हम जो चीजें इस्तेमाल आपको करवा रही हूँ मैं, उनके अंदर अफादियत ही ठंडी है, उनकी तासीर ही ठंडी है, तो फ्रिज से निकली हुई चीजों को जरा अवॉइड करें। मैं तो कहती हूँ खानों में भी अगर डालें ना तो दही को पहले आधा घंटा नॉर्मल करें।